क्या आपके फ़ोन के साउंड की आवाज़ एकदम धीम हो गई है, तो आप उसे कैसे ठीक करेंगे? तो गाइस वीडियो के लास्ट तक ज़रूर बने रहना, इसमें आपको बहुत सारी जानकारी मिलने वाली है। तो गाइस आपको हम वीडियो शुरू करते हैं। तो यदि आपके फ़ोन की आवाज़ बिल्कुल धीमा है, तो आप सबसे पहले आवाज़ को तेज़ करेंगे। यहाँ आपको देखना है आपकी आवाज़ साइलेंट तो नहीं, यदि आपका फ़ोन ऐसे होगा तो आवाज़ बिल्कुल नहीं आएगी। आपको ऐसे भी नहीं रखना, आपको यहाँ पर देखना घंटी के निशान पर कुछ नहीं होना चाहिए। इसको करने के बाद आपकी आवाज़ सही हो जाएगी। यदि नहीं सही हो रही तो आपको दूसरा काम करना है। उसके लिए आपको जहाँ से नेट खोलते हैं वहाँ जाना है। नेट खोलने पर जाने के बाद यहाँ आपको एक डू नॉट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। यदि यह ऑन है तो यह से आपकी आवाज़ बिल्कुल नहीं आएगी। तो इसको हम बंद कर देते हैं। यदि डू नॉट का ऑप्शन यहाँ नहीं मिल रहा तो उसके लिए आपको सिंपली सेटिंग पर जाना है। सेटिंग पर जाने के बाद सर्च आइकन पर क्लिक करना है। सर्च आइकन कर क्लिक करने के बाद यहाँ डू नॉट जैसे आप लिखोगे डू नॉट डिस्टर्ब यहाँ आपको दिखाई देगा। तो ये यहाँ पर आपको ऑन नहीं करना है। यदि ऑन है तो इसे ऑफ कर देना। ऑफ करने के बाद आपकी आवाज़ आने लगी। यदि यहाँ से भी आपकी आवाज़ नहीं आ रही तो उसके लिए आपको हम और भी सेटिंग बताने वाले हैं। तो उसके लिए आपको फिर से सेटिंग पर जाना है। सेटिंग पर जाने के बाद यहाँ पर आपको साउंड एंड वाइब्रेशन पर जाकर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको ऊपर 3 ऑप्शन दिखाई देंगे। पहला रिंग मोड, दूसरा वाइब्रेशन मोड, तीसरा साइलेंट मोड। यदि आपका फ़ोन पहले को छोड़ के दूसरे पर है तो आपकी आवाज़ नहीं आएगी। आपका इसमें पहले वाले ऑप्शन पर क्लिक होना चाहिए। उसके बाद नीचे आपको यहाँ पर मीडियम वैल्यू इसको आप फुल कर देंगे। उसके बाद रिंग वैल्यू आपको जितना रखना हो। उसके बाद आपको नोटिफिकेशन वाली जितने रखना हो आप यहाँ से रख सकते हैं। यहाँ अलार्म को भी आप रख सकते हैं। तो उसके बाद आपकी आवाज़ फाइनली सही हो जाएगी। यदि नहीं सही हो रही तो उसके बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ मीडिया है, इसको आप कुछ नहीं करना है, इसको बैक कर देंगे। और नीचे आने के बाद यहाँ आपको साउंड का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ आपको सारे ऑप्शन ऑन कर देना। उसके बाद आपको नीचे साउंड क्वालिटी का ऑप्शन, ये बहुत महत्वपूर्ण है। तो यहाँ आने के बाद आपको ऑडियो सुपर रीजन इसको ऑन कर देंगे जिससे आवाज़ अच्छी आएगी। उसके बाद नीचे सुपर ऑडियो इसको आप स्मार्ट रखेंगे तो आवाज़ अच्छी आएगी। उसके बाद आपको बैक कर देना। बैक करने के बाद अब आपकी आवाज़ की प्रॉब्लम वो सॉल्व हो जाएगी। तो गाइस वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना और वीडियो को सब्सक्राइब करना ताकि वीडियो आगे ऐसी वीडियो आपको और मिलती रहेगी। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।